हॅलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लँग्वेज नमस्कार मुलांनो शुभ प्रभात आपण गेल्या वेळी सावलीतून जा आणि सावलीतून ये ह्याचा पहिला आपन भाग केला आज आपण दुसरा भाग करूया आणि हा धडा पूर्ण करूया तर चला सुरू करूया जब लास्ट सेशन में आ, जो गणेश राव थे उन्होंने ये कहा था कि तीन चीजें आपको करनी चाहिए तो तीन चीजें कौन सी है तो गणेश राव ने कहा था कि पहली गोष्ट रोज सावली तून कामाला जा आने सावली दूसरी गोष्ट रोज गोड़ खा आने तीसरी गोष्ट बाजू ऐसी प्रत्येक गावत एक, एक घर बंदा सो फर्स्ट गो टू वर्क एवरी डे इन द शेड रिटर्न होम इन द शेड सेकेंड इट समी डे एंड थर्ड बिल्ड वन हाउस इन ईच एवरी इन ईच नियर बायज इव यात्रा जर्नी अब हम शुरू करते हैं इकड़े अभी लाबानी संग गोष्टी तो अग्दी सोप्या है सो so, अभी को ऐसे लगा कि ये जो बाइ बहुत ही सिंपल है कामाला सावलीतून जा आणि सावलीतून ये असे बाबांनी सांगितले आहे सो व्हॉट हिज फादर सेड टू वर्क अँड रिटर्न होम इन द शेड चला घरापासून दुकानापर्यंत शेतापर्यंत मांडवच घालून घेऊया सो ही व्हॉट हिट वॉट चलो ही डिसाइडेड टू बिल्ड अ कवर कवर्ड पाथ मांडव मीन्स जब कोई मैदान में आ, या आ, प्रोग्राम करते है और गेस्ट के लिए एक अलग से स्टेज बांधते है स्टेज के ऊपर एक कपड़े का सीलिंग uh, होता है राइट right? उसे कहते हैं मांडव सो ही टू बिल्ड अ कवर पाथ फ्रॉम हिज हाउस टू द शॉप एंड फार्म ओके तो चलो अभी उसका डिसाइड हो गया कि मैं uh, दुकान और खेत uh, uh, शेर में ही जाऊंगा शेर में ही आऊंगा वडला ने संगित प्रमाण रोज पकवान जेवन सुल एज फिर एज फॉर हिज एडवाइस फादर्स एडवाइस इज स्टार्टिंग ईटिंग रिच एंड स्वीट फूड डेली

सो so, क्या हुआ उसका रिजल्ट क्या आया परिणाम इज रिजल्ट त्याची संपत्ति झपाट्या कमी हो लगली झपाट्या ने मीन्स रैपिडली ओके एज अ रिजल्ट हिज वेल्थ स्टार्टेड डेप्लेटिंग रैपिडली कमी वह लगली बिकॉज वो तो इतने दूर दूर तक मांडव कवर्ड पाक बनाना रोज अच्छा अच्छा बहुत ही अच्छा खाना खाना रिच और अम, आजू बाजू के गांव में खुद के पैसे से घर बनाना तो ऑब्वियसली उसका इनकम कम ही होगा रवि रवि ने अप्ला होता। अंडरस्टूड हिज फादर्स संपत्ति मात्र होती so result, तो उसने क्या सोचा होगा ये हम आगे देखते हैं होता होता वर्ष संपले अस्ट

आह क्या एडवाइस दिए हम कभी कभी बोलते हैं ना वैसे तुम्हारा उपदेशा प्रमाण मी वागलो काय परिणाम झाला आई फॉलोड युअर एडवाइस एंड वॉट हैपन्ड मी कंगाल झालो आई बिकेम बैंक क्रप्ट ऐसे उसने बोला सो तो so, गणेश राव आक्स रवि गणेश रावा ने विचार लिया रवि तुझ कस चालू है रवि हावार हावार थिंग्स गोइंग फॉर यू कैसे चलो है चल रहा है तुम्हारा

तो सन राइज होने से पहले ही वो निकलता था और सनसेट होने के बाद आता था okay. दिवस भर कष्ट के रोज की भाजी भाकरी ही मेरा पकवान सारी गोड लगत ड्यू टू वर्किंग हार्ड ऑल डे इवन द सिंपल मील्स ऑफ वेजिटेबल्स एंड ब्रेड ब्रेड मीन चपाती भाजी भाकरी टेस्टेड लाइक अ डेलीकसी टू मी तो आपने ये कभी देखा है कि जब हमें बहुत भूख लगती है तो सिंपल दाल चावल

तो मैंने बहुत सारे फ्रेंड्स बनाली आजू बाजू के विलेजेस में त्यांच्या घरी मी हक्काने जाऊ शकतो आय कॅन विजिट देअर होम विदाउट एनी घर घर म्हणजे झालं आहे देअर होम्स हॅव बिकम लाईक माय ओन होम म्हणजे प्रत्येक गावात माझं घर आहे होम इन एव्हरी विलेज त्यामुळे माझा धंदा चांगला वाढला आहे बिकॉज ऑफ दिस माय बिझनेस हॅज ग्रोन वेल तो सोचो बच्चों रवि अभी ने जो है वो उसका एक्चुअल मीनिंग लगाया उसने कवर्ड पात डाला रोज अच्छा अच्छा खाया हर एक ग्रप में घर बांधने लिए पर रवि है रवि ने कोई अलग उद्देश्य इस उद्देश्य का एक सही अर्थ निकाला वो बहुत जल्दी काम पे जाता था बहुत लेट काम से आता था इट मीन ही वॉज वेरी हार्ड वर्किंग ड्यू टू हार्ड वर्क उसे सिंपल खाना भी अच्छा लगता था स्वीट लगता था और सबसे काइंडली बिहेव करने की वजह से हेल्प करने की वजह से उसके बहुत सारे फ्रेंड्स हो गए थे में और उनका घर अपना घर लगता था तो ऐसे करते करते इसने खर्चा तो कम किया और पर उस पर काम करने की वजह से इसकी इनकम भी बढ़ी तो ऑब्वियसली प्रॉपर्टी भी बढ़ी गणेश अभिला गणेश

तो मनाला बाबा आता मी ही रवि सारख काम करीन फादर नाउ आई विल ऑल्सो वर्क लाइक रवि यशस्वी हो प्रू मै से सक्सेसफुल ऐको गणेश रावान खूब आनंद हिरिंग दिस गणेश राव फेल्ट वेरी हैप्पी सो इन शॉर्ट इस लेसन uh, में हमें इम्पोर्टेंस ऑफ हार्डवर्क इम्पोर्टेंस ऑफ हेल्पिंग अदर्स एंड बींग काइंड इम्पोर्टेंस ऑफ आप आपके पास अगर कोई आ, रिसोर्स है उसको कितने अच्छे तरीके से आप यूज कर सकते हो तो ये चीज हमें इस लेसन से समझ में आती है बहुत ही अच्छा लेसन था अब नेक्स्ट फिफ्थ लेसन में हम स्टीफन हॉकिंग के बारे में जाने जानेंगे बहुत ही महान शास्त्रज्ञ थे और उसका हम फर्स्ट पार्ट लेंगे आई होप आपको ये लेसन समझ में आया है डू लाइक शेयर सब्सक्राइब आपके दोस्त जो ग्रेड आ, एट में हैं आ, उनको मराठी समझने में, में दिक्कत आ रही है तो जरूर उनको हमारा चैनल रिकमेंड कीजिए इसके क्वेश्चन आंसर्स आपको नवनीत चेतना ऐसे बहुत सारे पब्लिकेशन है उसमें आराम से मिल जाएंगे इसीलिए मैंने क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पे शेयर नहीं किए हैं चलो तो फिर हम अभी यहाँ पे रुक जाते हैं और तब तक बोलिए हर हर महादेव